हेलो फ्रेंड्स, आपकी फेवरेट कार क्या है? बुगाटी, ऑडी, लैम्बोर्गिनी तो ज़रूर होगी, पर क्या ये सब कार्स डिफरेंट है? कार्स तो डिफरेंट है, पर आपको पता है कि बुगाटी, ऑडी, लैम्बोर्गिनी, बेंटली, डुगाटी और पोर्शे एक ही कंपनी को बिलोंग करती है। हाँ, ये सब वॉल्क्सवैगन कंपनी ओन करती है। फैक्ट नंबर 2, आपने नॉर्मल डॉग्स तो देखे होंगे। मैं नॉर्मल डॉग्स इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि क्या कभी आपने ह्यूमन फेस वाला डॉग देखा है? तो इससे मिलिए, ये है योगी और ये दुनिया का सिर्फ ऐसा डॉग है जिसका फेस ह्यूमन की तरह दिखता है। मेरी फर्स्ट लॉन्ग वीडियो चैनल पे आ चुकी है, मैं आई बटन में लिंक दे दूंगी, देखना मत भूलना। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।